कविता का शीर्षक है धार फूलों की। जरूरी नहीं यह कि चमकती दिखाई दे हथियारों की धार। जरूरी नहीं यह कि चमकती दिखाई दे हथियारों की धार। धार तो कुएं की रस्सी में भी होती है, जो रेत देती है पत्थर का सीना। हवा की चुभन भी महसूस की होगी सर्दियों में, जब कटने लगती है देह। शिकार की हृदय विदारक चिंगाड़ चीर देती है जंगल की खामोशी। हत्यारे की तलवार से कहीं अधिक धारदार होती है उसकी चीख। कबीर के वचनों की धार से अब तक घबराता है संसार। कबीर के वचनों की धार से अब तक घबराता है संसार। और फिर फूलों की धार से तो लहलुहान है हमारी दुनिया। एक कविता है रंगों में रंग। माँ के मांडने में भूरे रंग के कैनवास पर जो सफ़ेद लकीरें नाचती है आदिवासियों की तरह, उत्सव का रंग समाया होता है उनमें। खुशी में डूबे हों तो स्याह भी दिखाई देने लगता है जैसे हल्दी का रंग। पीला पत्ता झड़ता है सूखे पेड़ से प्रेम में डूबा। गुलाब की पंखुड़ी की तरह बिखर जाता है धरती पर। हरे में कुछ भी हरा नहीं होता उदास मौसम में। जैसे फसल का रंग किसान की आंखों में पाला पड़ने के बाद। नीला हुआ समुद्र सदियों से धैर्य के गहरे रंग से भरा है शायद। और जो सुर्ख बिखरा है यहाँ वहाँ उपद्रवियों के जश्न के बाद। और जो सुर्ख बिखरा है यहाँ वहाँ उपद्रवियों के जश्न के बाद। आंसुओं के रंग से कितना मिलता है उनका रंग। केसरिया में केसर नहीं, हरियाली दिखती नहीं हरे में। सात रंगों का समुच्चय नहीं रहा सफ़ेद। न जाने किस रंग में डूबे हैं सारे रंग, कि छोड़ते जाते हैं अपना रंग। न जाने किस रंग में डूबे हैं सारे रंग, कि छोड़ते जाते हैं अपना रंग। कविता है भ्रम की चमक। धूप में चमकती रेत स्वर्ण नहीं होती। धूप में चमकती रेत स्वर्ण नहीं होती। निर्जन रेगिस्तान में जब पानी चमकता है क्षितिज पर, भीगने लगता है कंठ व्याकुल प्राणी का। सच के सूरज से रोशनी चुराकर चमकने लगता है भ्रम का चांद। एक छोटी सी कविता और है पुनर्विस्थापन। पिता के घर से ससुराल आई थी कभी, अब डूब रहा गांव। विस्थापन के आंसुओं को किसी बांध में समेट लेना आशा नहीं रहा कभी। पिता के घर से ससुराल आई थी कभी, अब डूब रहा गांव। विस्थापन के आंसुओं को किसी बांध में समेट लेना आसान रहा नहीं कभी। आसान रहा नहीं कभी। कविता का शीर्षक है नीम को देखना। नीम को देखना, देखना नहीं सिर्फ पेड़ को।
नजर ठहर जाती है यकायक, पत्तियों के बीच से झांकती नन्ही गौरैया पर। सुबह का राग जब छेड़ते हैं परिंदे, कोरस के साथ मुस्कुराने लगता है सूरज। बूंदों से सजी डाली पर मोतियों से दांत चमकते हैं बारिश में चौधरी काका के। कड़वी छाल में घुल जाती है ताऊ जी की मीठी बीमारी। मच्छरों पर उड़ाए गए धुएं में पेड़ का अंश भी होता है शामिल। बस वनस्पति से बतियाते पेड़ की छाँव में अक्सर दिख जाते हैं। आँखों पर चश्मा चढ़ाए सूर्यवंशी स्वर, स्मृतियों का क्लोरोफिल हरा होने लगता है उन्हें देखते हुए। बड़े जतन से जमीन खुरच खुरच नीम के नीचे बसाया है घर संसार एक माँ ने। दूध पिलाती है 10 बच्चों को इत्मीनान से पेड़ के नीचे। अभी अभी गिरी एक निमोली में, अभी अभी गिरी एक निमोली में। नए अंकुरण को देखा है मैंने बूढ़े नीम को देखते हुए, बूढ़े नीम को देखते हुए। नीम को देखना। एक कविता है, भरा हुआ। जो खाली है प्रतीक्षा से भरा है, जो खाली है प्रतीक्षा से भरा है। जो था वह मिठास में बदल गया खाली होकर। पत्थरों से भरे को नमी का इंतजार था, पत्थरों से भरे को नमी का इंतजार था। मुलायम हुआ तो गीलेपन से भर गया। हरे होने के इंतजार में बीजों की प्रतीक्षा करता रहा। दानों से भरी बालियां तो खुशियों से भर गया जीवन। कोपलों की प्रतीक्षा में खड़ा पेड़ उदासी से भरा है। कोपलों की प्रतीक्षा में खड़ा पेड़ उदासी से भरा है। पत्तियों से भरेगा तो कलरव से भर जाएगी हवा। कामना से भरे थे हृदय ऊष्म आलिंगन की प्रतीक्षा में। प्रेम से भरे तो पिघलने लगा बर्फ, बहने लगी प्रतीक्षा करती नदियां लबालब। खनक से खाली हुआ तो चहक से भरा, खनक से खाली हुआ तो चहक से भरा। जो चहक से भरा था लोरियों से भरने लगा। धीरे धीरे सपनों से भर गई नींद। सपनों से भरा है समुद्र, सपनों से भरा है समुद्र खाली होने की प्रतीक्षा में। सपनों से भरा है समुद्र खाली होने की प्रतीक्षा में।